खांसी, जुकाम व अन्य सांस के रोग इस मौसम में हद से ज्यादा लोगों में हो रहे हैं। तो यदि पिछले कुछ दिनों से आप में खांसी की समस्या खास तौर पर आ रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो कनकासव नाम से आपको आयुर्वेदिक दवाई मिल जाएगी। इसका सेवन आप 4-4 चम्मच सुबह शाम खाने के बाद कीजिए। ध्यान रखिए, इस दौरान मिल्क प्रोडक्ट्स को आप एक बार बिल्कुल बंद कर दीजिए। चीनी से बनी चीजें बिल्कुल बंद कर दीजिए। मैदा बिल्कुल बंद कर दीजिए। कोशिश कीजिए जितनी ज्यादा हो सके आप सब्जियों का सेवन करें। पेट आपका हमेशा साफ रहना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा अगर नहीं हो रहा है तो आप रात को सोने से पहले त्रिफला चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं यदि दूसरी तरफ आप अस्थमा या सांस के अन्य रोगों से लंबे समय से परेशान है तो बिना चिकित्सक परामर्श के किसी तरह की दवाई का सेवन न करें।